हेलो गाइस, तो ये है एटलस का कंप्रेशर। ये इसका HMI है। ये टच HMI है इसका। ये हमारा कितना केजी प्रेशर है वो दिखा रहा है। ये हमारा टेम्परेचर दिखा रहा है। और ये कितनी बार प्रेशर अभी बना चुका है, रनिंग रनिंग आवर्स। ये एयर टेम्परेचर जो अभी इसका रूम टेम्परेचर है वो बता रहा है। ये सेटअप सेट करना है कि हमको कितने पे लोड अनलोड करना था। अभी हमारा जो लोडिंग पॉइंट है 5.9 पे है। तो देखो, जैसे 5.9 गया मेरा कंप्रेसर लोड होना चालू हो गया। ये कुछ इस तरीके की सेटिंग है। यहाँ से ये ऑफ होता है, यहाँ से ऑन होता है। ये ऑन का साइन है। ये अभी इसका आ गया है, मतलब मेंटेनेंस के लिए आ गया है। वो इमरजेंसी है। तो इसका फिल्टर